तो मीशो से मंगवाया मैंने काफ़ी रैंडम सी चीज़ है, जिसमें सबसे पहले ये देखो गाइस लिपस्टिक प्लस लिप ग्लॉस मिलता है आपको। एंड इसकी पैकेजिंग देखो कितनी क्यूट है एंड शेड भी उतना ही प्यारा है, परफेक्ट न्यूड शेड है। नेक्स्ट ये देखो गिफ्टिंग के लिए कितना क्यूट सा ऑप्शन है, इसके अंदर आपको छोटू सा टेडी मिलता है। नेक्स्ट ये देखो गाइस लिप ग्लॉस, ये भी बहुत प्यारे लग रहे थे। एंड इनकी पैकेजिंग देखो, बस आप आइसक्रीम बने हुए हैं एंड इसमें हल्का पिंक टिंट आता है, बहुत सही लग रहा था। अच्छा, आपको कुछ भी लेना हो तो मेरा कम्युनिटी पोस्ट चेक कर लेना, सारे लिंक्स मिल जाएंगे। ये देखो चार्जर कवर केस, बट ये सिर्फ आईफोन के लिए ही है, बहुत प्यारा लग रहा था एंड प्राइस के हिसाब से बहुत अच्छी क्वालिटी का भी है। नेक्स्ट ये पैक ऑफ 12 के लिपस्टिक देखो गाइस, लिक्विड लिपस्टिक है एंड इसमें आपको ब्राइट न्यूड सारे शेड मिल जाएंगे, बहुत सही लग रहा था प्राइस के हिसाब से। एंड लास्ट ये सॉफ्ट टॉय है, ये भी बहुत क्यूट लग रहा था, सिर्फ